इस बात को ध्यान से सुनना मेरे दोस्त, दुनिया की हर चीज खरीदी जा सकती है, लेकिन अगर माँ चली गई तो माँ फिर कभी नहीं मिलेगी। नौकरी चली जाए तो एक और नौकरी मिल जाएगी, घर छिन जाए तो एक और घर बन जाएगा, सोना चोरी हो जाए तो फिर से खरीद सकते हो, लड़की छोड़कर चली जाए तो कोई और आ सकती है, लेकिन अगर माँ चली गई तो उसकी जगह कोई नहीं ले सकता। माँ के बिना यह दुनिया अधूरी है। माँ सिर्फ एक रिश्ता नहीं बल्कि एक एहसास है। वह हमारी पहली गुरु है, हमारी प्यारी दोस्त है, हमारी सबसे बड़ी ताकत है। इसलिए जब तक वह जिंदा है उनकी कदर करो। एक बार माँ का साया सिर से उठ गया, फिर सारी दौलत और ताकत भी वो सुकून नहीं दे पाएगी। और हाँ दोस्तों, सेलिब्रिटीज को तो हर कोई लाइक सब्सक्राइब करता है। चलो देखते हैं अपनी माँ के लिए हमें कौन लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करता है।